हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू द गेम टू वीडियो। आज हम फ्री फायर खेल रहे हैं तो नूब रैंक करेंगे 2 तक 3 तक फाइंड करेंगे। देखते हैं हारते हैं जीतते। पर भाई लोग, मैं आपसे वादा करता हूँ, अगर मैं हारा भी फिर भी वीडियो डालूंगा, जीता भी फिर भी वीडियो डालूंगा। जी क्या भाई लोग, पीरो महान आ जाओ प्लीज। भाई लोग, टीम अप तो वो नहीं कर रहा था, मुझे पहली बात पता है। चलो भाई लोग, अगर अब वो टीम अप करने का मैं कर दूंगा, अपने बाइक के साथ टीम अप करूंगा। टीम अप आ जाओ, टीम अप करूंगा यार आपके साथ। भाई लोग पता नहीं, अभी अपने 4 पे दिखाएगा, 4 पे दिखाएगा या 2 पे दिखाएगा। जिस पे दिखाएगा उसको हम मारेंगे। तो अगर आपको पंगा लेना है, हाँ, अजू भाई के जो चैनल के वो जो है क्या सब्सक्राइब और लाइक है वो दे दें, पर वो इतना अच्छा नहीं खेलते। राहु कैप है, वाइट फॉर वो फोन प्लेयर है। साला नूबड़ा बोट, इसने मुझे इस घंटे मार दिया। इसलिए बोलते हैं ना, नूब से भी पंगा मत लिया करो कभी। तो नूब भी रखते हैं तो नूब भी हमको मार देते हैं, है ना खालिद भाई। तो खालिद भाई भी यहाँ बोल रहे हैं क्योंकि नूबड़े तूने पहले मुझे उस टन गन को क्या बोलते है ना। तो आपको कैसा लगा मेरा ये हेड जरूर बताना। इसको मुझे 5-0 करना था, और मैंने इसको मैं थोड़ा नूब समझ के, तो इसने मुझे उसको मार दिया। भाई लोग, आपको मुझे कमेंट्स में जरूर बताना आपको थॉमसन कैसी लगती है। तो मेरी गन तो फेवरेट है थॉमसन बहुत ज़्यादा। भाई लोग, क्या होना गेम प्ले यार इसका। भाई हमारा भाई लोग जो मुझे रिक्वेस्ट दे सकता है भेज लो, तो मैं आपको बाद में थोड़ी अपनी यूआईडी भी दिखाऊंगा। नुबड़े का अच्छा लगा था नेटवर्क, उसका डैडी कह रहा कि मम्मा कौन कह रहा। उसका तो हमने बहुत ही बुरी थी कि कभी हराएंगे हम उसको। चलो भाई लोग, फिर 4 पॉइंट दे देते हैं। अगर 2 पॉइंट हमने इसको दे दिए ना, फिर 4 पॉइंट भी देना। पहले जाके फिर भी हमने थोड़ा अपना वो शिकार तो कर लेंगे। तो चलो पहले हमको मार लो, 3 पॉइंट देकर हम जिंदा रहेंगे। मारेंगे टीटू टीटू भैया जी, भैया जी हम नूब हैं यार, हमको मारो। ओ मारो यार, नुबड़े मार। मर जाओ भाई लोग। चलिए बैंडेज लगा लेते हैं यार, एक की एचपी बची है। मार
ढूंढे मार, हम उसको बोलते वही लोग मारो। भाई लोग अगर गलती से ये साइड लग जाता है, ये इधर मार जाता है इसका, अरे ना इसका, इसकी अच्छी उसकी माँ उठाते इसकी। तो सॉरी लोग, सॉरी लोग, नूबड़े, मुक्के से मारूंगा, मुक्के से मारूंगा, मुक्के से इसका हेड होगा रखना। भाई लोग इसको मैंने चार पॉइंट दे दिए, तो ये भी बोल रहा होगा क्या आगे वाला प्लेयर है यार, इसने भी 4 पॉइंट दे दिए। आधा निकले, तो भाई लोग आपको मैं ये वाली यूआईडी में दिखाऊंगा। भाई लोग आपको मैं 43 लेवल आईडी दिखाता हूँ, तो उस पर मुझे रिक्वेस्ट भेज देना। अभी भाई मैं आपसे पंगा लेने की कोशिश देखता हूँ, तो जल्दी आओ मेरे से पंगा ले लो। तो भाई लोग अगर आप भी बेचैन हो मेरे से पंगा लेने के लिए, तो जल्दी आ जाओ, तो कस्टम बना लेना, बना लेना तो मैं आ जाऊँगा। तो मेरी यू आई डी की नोटिस कर लो, यू आई डी 4916218963 2916, मैं भी फिर करूँ भाई लोग, 2916218963 सॉरी। तो हम नंबर मार रहे हैं, तो भाई हम खेल रहे हैं इस टाइम फ्री फायर। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय, टाटा, सी यू, लाइक शेयर।